तो माहिर अपने इस वाले इरेजर से किसी भी चीज को रियल लाइफ में गायब कर सकता है, लेकिन आज इसका ये पेन मुझसे गलती से टूट गया और जब मैंने इसे ले जाकर ये टूटा हुआ इरेजर दिखाया, भाई इसने तो देखते ही इसे दूर फेंक दिया और अपने मैजिकल पेन से इस वाली नोटबुक पर कुछ इतने सारे इरेजर बनाने लग गया। लेकिन यहाँ तो इरेजर के बदले इतने सारे ब्लॉक्स आए हैं जो कि ऐसे लाइन बनाने में काम में आते हैं। इसने एक बार फिर से नोटबुक लेकर अपने लिए दिवाली वाली एक ऐसी गन बनाई। देखो यहाँ तो ये होली की पिचकारी वाली गन आ गई है। इसने गुस्से में सारी चीजें फेंक दी और एक लास्ट बार इसने अपने लिए एक चश्मा बनाकर देखा, लेकिन देखो चश्मा के बदले ये चीज तो ऐसे आंखों पर लगाकर गेम खेलने वाला VR निकाल दिया है। लेकिन जैसे ही मैंने इसमें ये वाला पेन ऐड किया, इसमें तो सारी शक्तियां वापस आ गई है। और अब जैसे ही मैंने इसे एक गिटार बनाकर देखा, भाई ये पेन चाहिए तो नीचे फ्री आइटम पर दबाओ।